हेलो फ्रेंड, जय जगन्नाथ। मु कादम्बिनी आपण मन को स्वागत करुच्ची मोर यूट्यूब चैनल ओडिया ब्लॉग्स बाय कादम्बिनी को। तो आज हूँ बड़ एकादशी और सार ये खेलुंट स्कूल जाना कहीं सार को थंडा। तो तार एक्चुअली काली प्राक्टी माने आज प्राक्टिस अच्छी भी गोटे रू दुईटा। तो से सका छाड़ी लेट माने रही था 2टा पर्यंत। तो थंडा जेहेतु अच्छी मुझे छाड़िनी कहीं कल तार आंकरिंग अच्छी कार्तिक पूर्णिमार। तो से डर लगला काले देह खराब हम जब पुणी जापरबनी आ तो पूरा फोर्स कर आसा बाध्य बोली। तो से बस खेलुला तार गहना देखुली। तो यही गन मामा जड़े गीता क्लास जड़े आंटी गिफ्ट करते मैंने देखी थे से आसते कि मो वीडियो से करनी क्या मो देह खराब थी। तो से वीडियो कर बोधे से आंटी मैंने आप ये गन खेलुला मैंने गोटे थर आसते देखी गन से खेलुला मैंने बहुत सारा गन पाखे थी। तो से भाविले कि यार गन बहुत माने फेवरेट बोली। तो से गन टा नहीं आसते। तो मामा ये पूजा तंकर कर सारी करके मामा बाबा मंदिर पलि कारण आज एकादशी मामा बाबा एकादशी करती। तो से देन ये मोर कटाकटी करुच्ची सब पानी पान आमर आज लास्ट सोमवार आमर लास्ट सोमवार रे दिया हुए माने हेकरी भोग हम। तो से बस मुझे काटुची स्वस्ति ये मोटे बसिक भिड कर भारी विरक्त कर कुछ खाली मुँह काटी दिए मत। तो बाबा एक्चुअली आर नाइफटा नहीं जोटा भलरे कटे। तो से ये नाइफटा से नहीं कि काटी पारानी भलरे। तो से कहे मत दियो से नाइफटा मुझे काटि एमती हैरान खाली मत करुच्ची बसिक। बाबा एक्चुअली से नाइफटा नहीं पत्र काटिक आनले। तब कटाकटी सरीगला चली करी रोसे। तापर हजबैंड आज किसी तरकारी करी भावी देदेवी करके सिमेई और रुटी। तो सरला मामा ये पूजा कर जेहेतु बाबा ये ठिया मुझे कहीपार लुचि लुचि टे करी ठाकुर एमती करने कथा नुहे कि गोटे आमर गोटे एमती हूँ पूजा बोले मुझे करी। तो सार डकाला मुंडिया मारे हुए सारे कहते भितर पड़े भितर माँ मुंडिया मारुंट सी कहले तो ये दुआर मुहरे मारे से मुंडिया मारी सागर से पेनसिल नहीं आसला। तापर बाबा मैंने कि बाहर रखिक आसले किए करके आगुआ नहीं जाते। तो मुझे छात रू सुखा पड़ी से टाइम मु वीडियो करनी। तो ये हजबैंड गले जो बाहर गाड़ी बाहर कले। तो देखिले वर्षाटा भी मैंने उठे घोड़े अच्छे। तो मत माने ये लगुच वर्षा वर्षा है नहीं कि जावा कष्ट। हजबैंड कहते मुझे छाड़दे बोले बट गले 12टा 20-25 तो मुझे तो छुट्टी हम गोटे पर एत आगु जा लाभ नहीं। तो से मना कले बोले ना एत समय जा बाहर ही वेट करा पड़ो। तो से कहले ना तुम जाओ मुझे देखिकी नेबी। तो सार खाई सारे कौन कर कदली पत्र बस खेलुं मो गोटे कौन गोटे माँ मोपाई 2टा बनई नहीं आसला। तो कहला रुह मामा तुम नूडल्स नहीं आसुची। तो सहित स्पून भी गोटे दिखाई यही सब खेल पुणी नहीं गला कहला रुह नहीं आसुची। तो जाइए तुम मत अर्डर माने अर्डर दियो बस अर्डर दिहला अर्डर रे नहीं आसला नूडल्स पुणी तले और एक्स्ट्रा नूडल्स अच्छे। नूडल्स खिया देखो स्पून रे फक नहीं नूडल्स स्पून नहीं खिया
तले एत भिण आ चाहिए खाईपर तो एक्सट्रा देती आ पुअर सब यही खेल कौन आ पिलाटा बड़ ही होनी तापर बाहर आम नहीं चलली मु आ पाग भी ठीक ठाक अच्छी खरा हो तो चलली छाड़ दे आसला बाबा मामा खाइबा देवी कहीं खाइबा तो ये है तो लंच सारी गलु तक आने तो ये बहुत सारा बोई तो थुआई तो तार ये सांग भी थी तो ये ठिया से ये सब वीडियो फोटो नौली बढ़िया लगुला सब बोईत गुड़ाक ये सब किणिकी ही आनी देते कहीं भुवनेश्वर सारा तो एमती बड़ बड़ सब मानने बोईत होकर बिक्री हो बोट नहीं आसो किणिकी कि बहुत सुंदर लगुला तो स्वस्ति के लगुला मुझे मना कर भांगी जी तापर कल कली मो सांग को बहुत दिन पर ता सहित कथा एक्चुअली बहुत समय कथा ही पार नी ता सहित तो एक्चुअली माने सत कथा एकुटिया माने ये टाइम एकुटिया हल्ला कथा को बहुत असुविधा ही हो सब काम निजे कला प्रेसर भी आ जाऊे या कहला खाई मुझे किसी करनी तो एमती कौन कर सत कथा दुनिया जो कहते माँ नहीं जार साह नहीं तार माने ये सत कथा यहाँ माने एते असुविधा टाइम रे कौन के भी तार मामा थिले आसते से जिनसा से फिल करवा स्वाभाविक माने कि मम्मी थिले एमती होता कि मम्मी थिले सेमती होता निहाती फिल कर गोटे छुआ आ जो तार कष्ट टाइम सत कथा एबे भी आम हो माने किसी गोटे कष्ट मैंने आग मम्मी कथा मन पड़े तो सी निहाती ये टाइम रे तार ता मम्मी तो से कथा ही कहली रिसेंट भी ता मम्मी कर ये कार्तिक पूर्णिमा दिन भी तांकर माने वर्षे ये दिन ही डेथ होता तो बाबा भी आसछंती ज़्यादा कहला मत तो बाबा आसछंती दीदी घरे हम ये मन दुख गला से कथा तो कथा टी डाइभर्ट करने को चेष्टा कले कहीं माने बारंबार से कथा मन पकड़े निहती मन दुख हम मुझे कहली छाड़े से कथा ये करनी तो एमती आड़ सड़ टे ता विषय आम कथा कहीं से गोटे जिनस जन कष्ट दूचे से विषय डिस्कसन कले ही बेसी माने कष्ट हम मुझे ता सहित कथा भी से कहीं सब माने मु तो देखी पूरा स्टार्टिंग रू तार ही सी कहे कि मम्मी मैंने थे के खुशी था मम्मी एमती मैंने से ये करे बोली मुझे सहित सब कथा हुए डिस्कसन करे मो सहित सब कथा तो से मो कथा हुए ता सहित रोसे भी करना कहला रोसे भी करनी मु आर संध्या एक्चुअली आमर संध्या तार ये नहीं कहला जीव बोली चलवाई जाऊँ अटाटा चकड़ी थोईदेवी आसिले करी वाक्रे जो बोली मुझे कहली ठीक अच्छे तू जा मुझे जाऊे मोर भी काम था तो तापर रखदेली फोन से तार गला काम करने बेने मो पुअर सब आयरन कर रखदेली पैसा संबलपुरी कुर्ता पैंट आईटा गामुछा तापर 11:20 हजबैंड आसिले मो एक्चुअली बाहर वेट करनी करना बहुत मशा कामुचंदी तो हजबैंड फोन कले तापर मुझे तापर मोर मन पड़ा कि मामा कल जेहेतु बड़ ओषा मामा सागु खाइबे तो मुझे सागु एक्चुअली बतरा भूली जाती केमती हठात गोटे मन पड़गला माने ये सागु कथा बोली ना तो जाता पूरा सका तो भिजी न था
जहाँ भी हो मन पड़गला तो हजबैंड को चाबी देके आगे पलि आसली गले आग शागटा भिजी सारे तापर बैग नहीं आसबि। तो यहाँ पूरा छोट छोट दाना शाग था यदि आप चकड़ी खायापी आनुन तो छोट छोट दाना शाग आनतु। तो मैंने 11:30 है हेले भी सी पर्यत आसीना से मैंने आसला फोन गपे तेणु गाड़ी पड़ेगा तो लेट हम से फोन गपुंट और गाड़ी पूरी सारी ना मत पूरी सारे 10 मिनट हो गला तो देखुली ना वेट करी कड़े गले बोली सीढ़ी पाखे देखुली। एक्चुअली से जो जह्न पाखे वीडियो करते आप देखिथे से दिन मोर झगड़ा होता मुझे जमा तुम बैग आनबिनी कि वेट करें बोली कि बैग नहीं आसली देखो फोन से गपुंट से गपे भी आसबे मु चली सोई। टाटा बाय बाय टाटा बाय बाय लव यू ऑल।